सो हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है और आप सभी को पहले महाशिवरात्रि। और आज हमने हाइपर व्यू पे वापस से लगा लिया है। अभी करते हैं बाइक को कोल्ड स्टार्ट। और हाँ, जो BS6 इंजन होता है ना, इसमें 15 से 20 सेकंड 11,492 चल चुकी है। ट्रिप को सेट करते हैं 0 पे। सब हमारा वेट कर रहे हैं, कर लेते हैं कोल्ड स्टार्ट। ओम नमः पार्वती पते, हर हर महादेव, ओम कृष्ण वसुदेवाय, हरे परमात्मने प्राणतः क्लेशनाशाय, गोविंदाय नमो नमः। और ज़्यादा नहीं, 10-15 सेकंड देंगे सिर्फ, क्योंकि उससे ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं होता BS6 में। चलिए दोस्तों, कोल्ड स्टार्ट हो गया है हमारा। 360 भी लग गया है। छोड़ो, पेट्रोल फुल है। अब थोड़ा मौसम सही हो गया तो उतने 10 जोड़ी कपड़े नहीं पहनने पड़ रहे हैं फ़िलहाल। तो मौसम भी साफ़ है। चश्मा रख लिया क्योंकि वापसी में बहुत तेज़ धूप आती है भाई। ओम नमः शिवाय। और हाँ, मेरे को लग रहा था इतने दिन से कि पंचर अभी चल रही है, बट पंचर नहीं था दोस्तों, बस मुझे लग रहा था, क्योंकि उस दिन कील घुसी तो हुई थी इसमें। पता नहीं दुकान वाले चेक कर पाए कि नहीं कर पाए। और आज है महाशिवरात्रि, तो आप सभी लोगों पे भगवान भोलेनाथ ओहो तथास्तु की कृपा बनी रहे। हर हर महादेव। और Insta360 हमने ऐसे लगा लिया है, इसको अभी हमें सही करना है। और सब हमारे ना गेट नंबर 3 पे वेट कर रहे हैं। धन्यवाद। चलो, और हाइपर व्यू पे लगा लिया है इस बार। अभी रुक के देखते हैं कि पहले आ कैसा रहा है। आंखों में आंसू नहीं लाना है। पिन लॉक भी हमने साफ़ कर लिया है। इस बार चेक करेंगे कि इतनी आवाज़ आती क्यों है इस पर। सबको यहाँ पे होना चाहिए, पर कोई यहाँ पे है नहीं। बट मीटिंग स्पॉट पे तो कोई नहीं है। ओहो, एक गाड़ी आ गई है हमारी, और 2 आनी बाकी है। क्या हाल चाल है आपके? सभी को फोन। धुली हुई कितनी अच्छी लगती है। ये रह गया, लेकिन देखिए दोस्तों, रिकॉर्ड हो रहा है। हमने तो लगा दिया है।
ठीक है। सो हेलो गाइस, आई होप वी आर रेडी। देखते हैं, गाने लगाने पड़ेंगे अब की। ओहो अक्षय भाई हर बार ऐसे फंस जाते हैं। ओहो आंटी जी भी फोटो खिंचा रही हैं। यही है भाई। ये देख रहे हैं आप, दिस इज द ग्रेस। ओहो चलिए दोस्तों। ओहो ओहो मिस्टर अक्षय, बड़ी तेज धूप हो रही है दोस्तों। ओहो भैया, फिर से विली मार रहे हैं क्या ये? स्मोक वाइजर हटा देना चाहिए दोस्तों। ओहो गोबर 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 नहीं उछलना चाहिए। ओके
Oh, capital. Oh, he ran them to the good. He did the thing. The clearing by 5 on the water. I think. You help get it. Give it bad. Keep that. I'm good. All right. Good. Like you. Good. All right. Yeah, what? Good luck. Pick up. No problem about it. Money. Food. Not you. That's And then fucking. sure for the button. One tap. We'll put it on the flat and do that. Take it. And good. Give it to no. It goes down okay. Yeah.
they die. Don't think so. But wait, It definitely. we'll go turn it up until close. Why? What's the big going? But Short up. Peak. But you need help. Help with me. Wait, one look at those. Wait, wait, wait. That would be good. Good.
big bus. Then get out. पेट्रोल पेट्रोल उदय भैया, अरे अरे फंसा दिया, अरे टैंक फुल कर दीजिए भैया टैंक फुल। हाँ जी, नॉर्मल पावर। पावर पावर। काम चल रहा है भैया अभी, वही देख लियो एक बार जीरो चेक। हाँ हाँ बस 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 बस। हाँ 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 हो गया। हवा डाल लो, हवा पीछे जा। 36 चेक करो, 36। पीछे वाले में ये कितनी निकलती है हवा। ये वाली वीडियो भी कितनी है? अरे बहन चोद, धन्यवाद। ये रॉयल एनफील्ड वाले में से भर ही देते हैं ऊपर तक। आगे की देखो जरा, 33 देखो, 33 33 33 35 33। बड़ा खतरनाक हवा। भैंस चोद। बस साले पीछे 55-56 भरे हुए हैं। रॉयल एनफील्ड
सर्विस हुई थी ना, धन्यवाद भाई। कान से निकाल ली रे मादर चोद। पोपट हो गया। अभी एक जगह पे तो हमारा हो जाता दोस्तों। तो कैसी गर्मी हो रही है, गर्मी। गोबर उछाल रहा, गोबर काट। भाई का कान फाड़ गर्मी हो रही है।
मिलते हैं मैं